अब अगर आपको पीली प्याज नहीं मिलती तो आप मुल्तानी मिट्टी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका एक ही तरीका नहीं है कि इसे पानी के साथ भून के चेहरे पर लगा लें और बस। मैं आज आप लोगों को पीली प्याज इस्तेमाल करने के बहुत सारे फायदे बताऊंगी कि इसकी मदद से आप अपने चेहरे के दाग दाने खत्म कर सकते हैं। इससे आप अपना रंग भी साफ कर सकते हैं और चेहरे पर जितने भी आप लोगों के निशानात वगैरह उनको आप इसी के वजह से रिमूव कर सकते हैं। बहुत आसान सा तरीका है और ये टिप खास करके क्योंकि घर में आ गई है तो इस वजह से मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। इसमें बहुत सारी पीली प्याज में खसूसियात पाई जाती है। आज मैं आपको पानी के अलावा इसे भूनने का इस्तेमाल बताऊंगी। बहुत बेहतरीन से फायदे आपको इसके इस्तेमाल से हासिल होंगे। पीली प्याज ले लेंगे आपने जो जल्दी की शक्ल में मिलती है। इसे पीली प्याज को लाने के बाद आप घर पर खुद इसका पाउडर बनाना इसको अच्छी तरह से करके अगर आपको नहीं मिलती तो अगर आपको पता है तो आप इसी को इस्तेमाल करें। वरना मुल्तानी मिट्टी तो सबको पता है। 2 चम्मच आपने ले लेना पीली प्याज के पाउडर के ग्राम मुल्तानी मिट्टी। तो इसमें आपने आधा लीमू का रस डालना, आधा लीमू का रस को काट लें। उसमें से जितना रस निकलेगा आप वो ऐड करेंगे। इसमें आप 1 चुटकी हल्दी की डालेंगे और 2 चम्मच दूध से डालेंगे। तमाम चीजों को मिक्स करने के बाद इसको पेस्ट की शक्ल देने के लिए आपको जितनी पानी की जरूरत है उसकी जगह पर आप इसमें गुलाब का रखें। ठीक होगा, ज्यादा गुलाब का रख नहीं डालेंगे। इतना पतला पेस्ट रखेंगे तो चेहरे पर अप्लाई करने में आपको बहुत आसानी होगी। अब सारी चीजों को मिक्स किया और चेहरे पर लगा लें और पूरे 15 मिनट लगा रहने दें। उसके बाद अपने चेहरा धो लेना है। गर्मी है ठंडे पानी का इस्तेमाल करें। अगर अभी थोड़ी बहुत आपको ठंड लगती है तो कोई बात नहीं, आप फ्रेश वाटर ले सकते हैं, गर्म पानी ले सकते हैं, कोई मसला नहीं। लेकिन गर्मी में ठंडे पानी का इस्तेमाल करेगा। धो लेने के बाद चेहरे को तो आपने इस पर कोई क्रीम लगा लेंगे। उसमें आप पॉन्ड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, टिपट क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई सी भी वाइटनिंग क्रीम आप लगाते हैं। बिरयानी अगर आपने रोजाना समय को 10 दिन तक करना है उसके बाद आप देखेंगे कि आपके चेहरे के दाने तो सबसे पहले फिनिश हो जाएंगे। गर्मी की वजह से जो चेहरे पर छोटे बड़े रेड कलर के या जिस तरह के दाने निकलते हैं वो काफी हद तक खत्म हो जाएंगे। चेहरे के दाग खत्म हो जाएंगे, आपकी रंगत नीट हो जाएगी। तो जैसे कि मैं पहले बता चुकी हूँ कि गर्मी की वजह से दाने निकलते हैं उनके लिए बहुत जबरदस्त मास्क है। गर्मी में आप इसे चेहरे के जितने भी मसाले आपकी स्किन अगर झुलस गई है गर्मी की वजह से जो है वो फ्रेश नजर नहीं आती या आपके पास कोई टिप नहीं है करने को या आपको लगता है कि पता नहीं मुझे ये चीज सूट करेगी या नहीं करेगी तो ये मक्खी का जो मास्क मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है हर तरह की स्किन के लिए बहुत ही जबरदस्त है। आप लोग जरूर इसे इस्तेमाल करिएगा। जब खत्म हो गई है और इसके अलावा और अच्छी वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको जो है वो नई वीडियो का मैसेज मिल जाए। और बढ़ाए नहीं बनी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर किया करें ताकि जो छोटे छोटे टिप्स आप लोगों को बताई जाती है आप लोगों के फायदे के लिए तो उससे आपके साथ साथ आपके दोस्त भी फायदा उठा सकते। तो मुझे इजाजत दीजिए। इंशाल्लाह ताला नई वीडियो में मैं बहुत जबरदस्त टिप आप लोगों को लेकर। आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इतनी मेहनत से वीडियो बनाई है, एक लाइक तो बनता है ना। और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दोबारा कैसे ढूंढेंगे, तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल के आइकन को क्लिक कर दीजिए। इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंच